दोस्तों कैसे हो आप। उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे और स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों ये 24 इंची का कॉम्बो बोर्ड है दोस्तों। इनको मैकेनिक ही लाए हैं गांव का। दोस्तों इसमें क्या है कि टीवी मतलब बोर्ड इसका ओके है दोस्तों। ये बैकलाइट का प्रॉब्लम था, बैकलाइट जिससे खराब होगा, जिससे कि इस तरह का होता है बैकलाइट, देख सकते हैं। ये दोस्तों खराब होगा तो पिक्चर नहीं आएगा, आवाज़ आएगा दोस्तों, ठीक है। अगर मोबाइल से देखिएगा गौर से तो पिक्चर अंदर अंदर चलता रहता है दोस्तों, ठीक है। तो बंदा बैकलाइट भी चेक किया अपना बैकलाइट ड्राइवर से, तो उसका ठीक था। तो बोर्ड खोल कर लाया, बोला कि बोर्ड खोल के ही ले जाते हैं, इसीलिए ठीक कर दीजिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको हम वोल्टेज चेक करा देते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ डायोड है, यहाँ का बैकलाइट आईसी है। तो दोस्तों बूस्ट करना चाहिए, जो बूस्ट नहीं कर रहा है टीवी मतलब बोर्ड ऑन है दोस्तों। तो आपको सबसे पहले दोस्तों वोल्टेज चेक करा देते हैं। देखिए दोस्तों स्टैंड बाई लाइट जल गया। और दोस्तों मीटर पर देखिए दोस्तों, बंदा पैनल भी नहीं लाया, पैनल भी दूसरा लगाए हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले होता है 12 वोल्ट, ठीक है। अभी दोस्तों ये ऑन नहीं है, ऑन होगा स्टैंड बाई से रिलीज होगा तो येलो बत्ती दोस्तों जलेगा। तो बटन दोस्तों ये देखते हैं इससे, तो ट्यूजर की मदद से दोस्तों इसको ऑन करेंगे। देखिए दोस्तों येलो हो गया, स्टैंड बाई से रिलीज हो गया दोस्तों ये, ठीक है। तो दोस्तों इसका देखिए बीसीसी दिखा देते हैं आपको। दोस्तों फिर स्टैंड बाई में चला गया, ये देख सकते हैं। देखिए ऑन हो गया है। और बीसीसी देखिए 5 वोल्ट बीसीसी है दोस्तों यहाँ पे। यहाँ देखिए दोस्तों इसको बूस्ट होना चाहिए, तो ये 12 वोल्ट आ रहा है दोस्तों। ये मोस्फेट है, मोस्फेट पे भी बूस्ट होना चाहिए कॉइल के थ्रू। तो दोस्तों ये बूस्ट नहीं हो रहा दोस्तों, ठीक है। आपको हम इसको ऑफ करके भी दिखा देते हैं। जितना 12 वोल्ट बता रहा था 12 वोल्ट ही रह जाता है, इसको बूस्ट होना चाहिए था दोस्तों, 50-60 वोल्ट होना चाहिए। देखिए स्टैंड बाई में आ गया, ये बत्ती जल रहा है। देखिए दोस्तों और ये 12 वोल्ट है दोस्तों। ये डायोड के थ्रू कॉइल लगा हुआ, कॉइल के थ्रू बूस्ट होगा दोस्तों। मोस्फेट पे भी 50 से 60 वोल्ट बूस्ट होता है तो आता है। तो दोस्तों ये इसका एसी खराब है, इसका रेजिस्टेंस वगैरह भी चेक कर लिए हैं। और दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो होता है ये वोल्टेज को कमाया जाता है, इसके लिए ही लगाया जाता है दोस्तों। तो दोस्तों सबसे पहले इसको क्या करेंगे, अब दोस्तों एक चीज़ और देखिए, इसका कनेक्शन कैसे करेंगे हम। देखिए दोस्तों 8 जो होता है BCC होता है, ये होता है BL ऑन। ये देख सकते हैं।